दोस्तों आपका गाड़ी चालू नहीं हो रहा है, स्टार्ट प्रॉब्लम है, तो सबसे पहले आप साइलेंसर के पीछे ऐसा उंगली लगा के चेक कर सकते हैं, जिसमें गीला कालापन आ जाता है तो समझ लेना इसमें धुआं मार रहा है, ऑयल पी रहा है। तो सबसे पहले ये प्लग खोल के आपको देखना पड़ेगा, चेक करना पड़ेगा ये प्लग शॉर्ट हो गया कि नहीं। और इसमें मैं नया प्लग डाल के मैं चेक किया हूँ, ये देखिए। तो प्लग डालने के बाद कि चालू किया तो चालू हो गया। तो ये गाड़ी का प्लग का प्रॉब्लम था। तो धुआं मारने से गाड़ी के प्लग शॉर्ट होने का संभावना रहता है, तो आप प्लग को चेंज कर